तुम तो बड़ी जल्दी हार गए। तुम तो मुझसे काफी ज्यादा कमजोर निकले। जो कुछ तुम्हारे मन में आए लोगों को बोल देते। ऐसी बातें सिर्फ ताकतवर लोग ही करते हैं। तुम्हारा पूरा ग्रुप ताकतवर, इसीलिए तुम खुद को भी ताकतवर समझते। मेरी बातें अभी खत्म नहीं हुई है। और अगर ऐसी बात है तो मैं मर जाऊंगा लेकिन हारूंगा नहीं।